ऑयल कूलर मैंने लगवा लिया था और ये तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली तकरीबन 3-4 माह हो चुके हैं इसको। दूसरी चीज़ की चेन भी जो है, जो मैंने रिप्लेस करवाई थी ओरिंग वाली, वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है एंड आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड। ये ओरिंग वाली चेन है जो कनाडा से मंगवाई है और वो ये सुजुकी के आम दुकान से मैंने GS13 के जेन्युइन वाले चेन स्प्रॉकेट लिए हैं। ये राजी इसका पुराना वाला स्प्रॉकेट। इसका लॉक खोल रहे हैं, चेन बाहर आ जाएगी। इसकी थोड़ी सी सर्विस की जा रही है। ये नट टाइटनर लग रहा है इस पर, तो ये लूज़ होने नहीं देता नट्स को। इसका स्प्रॉकेट लग गया है पिछला और अब जो है वो अगला लगेगा, उसके बाद चेन लगेगी इसकी। ये अगले वाला स्प्रॉकेट लग रहा है और उसके ऊपर AMSOIL का चेन लुब्रिकेट लगा दिया गया पहले से। मन तक होगी इसकी कोई। लोहे की सुई पानी में डूब जाती है, लेकिन लोहे का इतना बड़ा जहाज पानी का नहीं डूबता, क्यों बताओ। ये अब इसका लॉक लगाया जा रहा है, चेन लॉक। चेन बड़ी थी, उसको हमने छोटा कर लिया। इसके साथ जो लुब्रिकेट आया है अब उसको डालना है ओरिंग वाली चेन के साथ। जी, चेन को लुब्रिकेट किया जा रहा है। इसके साथ एक लुब्रिकेट आया हुआ था, उसको